यूपी के गोरखपुर का ये वीडियो मैं आपको दिखाने जा रहा हूँ, जिसके अंदर एक अजीब सा क्रिएचर, चाहे हम उसे एक इंसान या भूत या फिर एक जिन कह सकते हैं, जिसकी हालत बहुत ज्यादा बदतर होती है, जो कि कैमरे में रिकॉर्ड होता है। और ये एक भूत माना जाता है जो कि रात के 12 बजे के बाद किसी के घर के अंदर भी घुस जाता है, उसकी आवाज निकालकर, जो उसके घर पे अधिकतर आवाज करता है। जैसे कि अगर मेरे घर पे कोई जानवर आवाज कर रहा है तो उस जानवर की आवाज सुनकर वो अपने अगले के घर पे घुसने की कोशिश करेगा, चाहे वो कोई भी हो। वहां पर बहुत ज्यादा प्रसिद्ध और बहुत लोग इसको मानते हैं कि ये किसी के घर के अंदर भी घुस जाता है। तो आप इस वीडियो को देखिए और अपनी राय मुझे कमेंट में बताइएगा।